Hello and good morning to all my dear students. I welcome you once again in the class of accounts standard 11th. We have already completed our 8 chapters up to journal proper, and today we are going to start with number 9th new chapter for you people, and the name of the chapter is ledger posting. Today, before moving on to 4th practical question, I would like to explain you theory in relation to ledger posting. What is ledger? Accounting is a process of recording financial transactions of a business. All the financial transactions are to be recorded, and you know, like, we are supposed to keep that record for us for easy verification at any point of time. Separate accounts are prepared for the specific information from the accounting entries. Journal entries, you people have studied. You have already studied your subsidiary books, even cash book. From all those, we prepare separate accounts of each and every legal, artificial entities, personal accounts, accounts related to expenses and incomes, even accounts related to goods and assets. सबके अपने personal accounts बनते हैं और उसमें से अपन journal entries में से अपन उनका posting करते हैं. The different types of accounts are prepared in a separate book. अलग से एक separate book बनाई जाती है जहाँ पे अपन अपने accounts को record करते हैं, which is known as a ledger book. Now, different names are there for ledger, and you may get it in your objectives, so it is very important from viewpoint of objectives as well. Ledger is known as king of books, even it is known as main book or a principal book. Likewise, journal is known as original book or primary book. मैंने ये आपको journal entry के time में भी समझाया था कि journal बुक हमारा ओरिजिनल बुक माना जाता है या फिर प्राइमरी बुक. तो जो लेजर बुक है उसे अपन किंग ऑफ बुक्स कहेंगे, मेन बुक कहेंगे या फिर प्रिंसिपल बुक भी कह सकते हैं. नाउ व्हाट इज द स्पेसिमेन और व्हाट इज द फॉर्मेट ऑफ लेजर, दिस इज आल्सो व्हाट आई हैव डिस्कस्ड यू अर्लियर. दिस इज द स्पेसिमेन. नाउ हियर The name I have kept it blank because किसी का भी ये account हो सकता है. On left hand side you will see debit and on the right hand side it is credit. Your account will always have a T shape. यहाँ पे जो आप darken line देख रहे हैं और ये जो ऊपर की line है उससे अपन इसको T shape कहते हैं. Now on the left hand side it is date, particulars, JF that is journal folio number. जहां से आपने जर्नल एंट्रीज लिखी हैं उसका नंबर आएगा. अमाउंट इन रुपीस, सेम वे डेट, पर्टिकुलर्स, जेएफ एंड अमाउंट ऑन क्रेडिट साइड. हमने ये अकाउंट के बारे में पहले भी डिस्कस किया था. अब इसी अकाउंट्स को अलग अलग नाम से बनाकर अपन इनके अंदर पोस्टिंग करेंगे. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ लेजर्स आर देयर? नाउ देयर आर 3 टाइप्स ऑफ लेजर. The first is bound book ledger, next is loose leaf ledger, and the third and the last one is card ledger. Let us go through with few of the images of each and every one. Bound book ledger, ये एक red color का आपने book देखा होगा जहां पे हम अपने accounts को record करते हैं. This is specifically preferable by small traders as because this is less expensive and it is in the form of ledger, or we can say it is in the form of bound book. At the starting of the book, index is drawn and each and every page is serially numbered. New page cannot be added in this type of ledger because it is in the form of bound form. Bound form yani bandha hua hota hai. If you will see practically, you will get it much more
एक्सपीरियंस इन दिस कि वो कैसे धागे से थ्रेड से बांधा हुआ होता है सो दैट वी कैनॉट एड न्यू पेज एंड इवन इट इज सीरियली नंबर्ड सो वी कैनॉट रिमूव एनी ऑफ द पेज फ्रॉम बाउंड बुक लेजर. दिस इज प्रेफरेबली फॉर स्मॉल ट्रेडर्स बिकॉज इट इज लेस एक्सपेंसिव. मूविंग फर्दर लूज लीफ लेजर्स द फोटोज मे बी लिटिल बिट लाइट बट प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड वॉट आई एम एक्सप्लेनिंग यू. This type of ledger is in a filed form in between two thick papers cover or in between two metal sheets. Now, ऊपर एंड नीचे दो thick papers होते हैं जिसकी बीच में सारे loose leaf करके वो ledgers डाले जाते हैं. Now, फिर उसे lock किया जाता है. That's why it ensures the facility ऑफ सेफ्टी. वो कोई पेपर्स निकल ना जाए इसके लिए वहां पे जो लॉकिंग सिस्टम होता है इट हेल्प्स फॉर सेफ्टी मेजर्स. हियर ईच पेज इज ऑल्सो सीरियली नंबर्ड. अ ट्रेडर कैन इंक्रीज और डिक्रीज द नंबर ऑफ पेजेस अकॉर्डिंग टू हिज रिक्वायरमेंट्स. लूज लीफ है, एक एक पेपर है, एक एक इंडिविजुअल पेज है. इसके लिए एज पर द ट्रेडर्स रिक्वायरमेंट वो क्या कर सकता है, इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकता है नंबर ऑफ पेजेस की अंदर. मूविंग फर्दर ऑन टू द लास्ट टाइप और फॉर्म ऑफ लेजर दैट इज कार्ड लेजर. दिस इज वेरी सेफ फॉर्म विथ कन्वीनियंस. हियर ईच अकाउंट इज इंस्टेड ऑफ अ पेज अ कार्ड इज used. यहां पे pages नहीं होते हैं, हर एक account का individual card system होता है. This is little bit expensive from the three means जो तीन मैंने आपको बताए, bound book, loose leaf and card ledger. इन तीनों में से card ledger ज्यादा expensive होता है. Even here we can also increase or decrease the number of cards as per the requirement of the trader and all the cards are preserved. उसे संभाल कर रखते हैं अपन. कहाँ पे special steel और wooden का cabinet होता है, एक suitcase sort of होता है, उसके अंदर सारे के सारे हमारे ये cards बहुत ही safely रखे जाते हैं. So this was all about our ledger, the specimen for that, and the types of ledger. Now, let us move on to the practical question, that is question number 4. Now, let us start with question number 4 on page number 244. What it says, state whether the balances of the following accounts will have a debit balance or क्रेडिट बैलेंस. उनके नेचर के मुताबिक हमें सिर्फ ये जज करना है कि वेदर दीज फॉलोइंग अकाउंट्स विल हैव देयर डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस. नाउ वी हैव रीच्ड अवर लेजर पोस्टिंग. इसके लिए अभी आप बहुत इजीली इसे डिसाइड कर सकेंगे वेदर दीज विल बी हैविंग द डेबिट और द क्रेडिट बैलेंस. परचेज अकाउंट, गुड्स कम्स इनटू द बिजनेस, सो दिस विल हैव इट्स डेबिट बैलेंस. आपको भी टेक्स्ट बुक में ही पेंसिल से मार्क करना है. नेक्स्ट इज सेल्स, सेल्स को कौन सा बैलेंस होगा, क्रेडिट, बिकॉज गुड्स गोज आउट. सेल्स रिटर्न विल हैव द डेबिट बैलेंस जस्ट बिकॉज गुड्स कम्स इनटू द बिजनेस. डेटर्स अकाउंट और कस्टमर्स अकाउंट, हमें उनसे फ्यूचर में जाके पैसा मिलने वाला होता है. दीज आर अवर डेटर्स सो विल हैव अ डेबिट बैलेंस. कैपिटल, ओनर ने इन्वेस्ट किया है पैसा, कैपिटल इंक्रीजेस, इसके लिए इसका नेचर होगा क्रेडिट बैलेंस आएगा. सैलरी बीइंग आवर एक्सपेंस विल हैव डेबिट बिकॉज डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस. रेंट वी हैव रिसीव्ड, इनकम हमको मिली है, इनकम हमने रिसीव की है, तो एज पर द नॉमिनल हम इसको क्या करेंगे, क्रेडिट ऑल इनकम्स एंड गेन्स. बिल्डिंग इज आवर असेट, सारे असेट्स को डेबिट नेचर होता है. ड्रॉइंग्स, ओनर हैज विड्रॉन कैश और गुड्स फॉर हिज पर्सनल यूज, इसके लिए इसका नेचर होगा डेबिट. मूविंग फर्दर, बैड डेट इज लॉस फॉर द बिजनेस, सो इसका अगेन नेचर होगा डेबिट. मूविंग फर्दर, गुड्स बर्न्ड बाय फायर अकाउंट
That's why वो क्या होगा क्रेडिट बिकॉज गुड्स आर गोइंग आउट. ओके लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट ये लॉस है हमारा नुकसान है इसके लिए डेबिट. इन दोनों में काफी फर्क है. गुड्स आर बर्न्ड बाय फायर गुड्स आर गोइंग आउट जस्ट बिकॉज ऑफ फायर. नुकसान अपना यहां पर नहीं हुआ है यहां पर बताया है लॉस बाय थेफ्ट इसके लिए हम यहां पर क्या करेंगे डेबिट करेंगे और यहां पर गुड्स गोज आउट बिकॉज ऑफ फायर. एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस द वर्ड इटसेल्फ इज एक्सपेंस यानी हम क्या करेंगे नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस. कॉन्ट्रीब्यूशन टू पीएफ सिर्फ पीएफ हो तो हमारा क्रेडिट होता है पर उसका कॉन्ट्रीब्यूशन हो तो ये बिजनेस के लिए एक्सपेंस होता है इसके लिए इसका नेचर आएगा डेबिट. यू पीपल यू ऑल स्टूडेंट्स आर ऑल्सो सपोज टू डू द सेम इन योर टेक्स्ट बुक बट जस्ट सी द वीडियो एंड डिसाइड योर सेल्फ कि इसका डेबिट बैलेंस होगा और क्रेडिट बैलेंस. जस्ट डू नॉट कॉपी ब्लाइंडली. ओके स्टूडेंट्स थैंक यू माई डियर स्टूडेंट्स.